नन्हे में क्या देते दो फाइबर केबल बारह की फाइबर केबल इस्तेमाली की संगा कम केबल कम जगह इस्तेमाल पर करनी हो तो फाइबर सो किस मरी नो बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन चिकंदी द फाइबर दो किस्म दी बेस्ड ऑन ट्रांसमिशन ची मुसर के इस्तेमाली की रुपाई के बे कम केबल दे आगा सिंगल मूड फाइबर दे और बंदे मल्टी मूड फाइबर सिंगल मूड फाइबर चिकंदे दा डायरेक्ट आईएसपी पनोपर के ना जमंगा इंस्टीट्यूट ता या ऑर्गेनाइजेशन ते जिकम केबल रजी आवाज सिंगल मूड फाइबर भी कम के दो लॉन्ग डिस्टेंस दपारा यूज की और मल्टी मूड फाइबर आ गई चारों द शॉर्ट डिस्टेंस दपारा यूज को within an organization या इंस्टीट्यूट जो केबल इस्तेमाली की within 2 किलोमीटर पर 2 किलोमीटर दन ना चकन लग के इस्तेमाली की नहीं तमुंगा मल्टी मोड फाइबर यूज को खास दिने लावा चकन दे based on protection दे और based on installation environment दे और based on construction दे based on construction चिकन दे मुसरा टाइट बफर केबल दे लूज ट्यूब केबल दे और रिबन फाइबर केबल दे टाइट बफर केबल आ रहा है एग्जाम में इग्नोर केबल यूज को इजी टर्मिनेशन दोबारा आइटम का टाइट बफर केबल वही यूज ट्यूब केबल चिकन दे द आउटडोर दबारा यूज की और रिबन चिकन दे रिबन फाइबर केबल ची मल्टी फाइबर भी पाएगी based on protection chicken दे based on protection chicken दी नाम सरा अन फाइबर दे और डबल अन फाइबर दे और द based on installation environment चिकन दी आए के मुंग सरा सलूट किस्म दी चाहे कि उनमें दे एरियल फाइबर हो दो नंबर दे डायरेक्ट बेरिंग फाइबर डक्ट फाइबर और सबमेरिन फाइबर एरियल फाइबर आरो फाइबर दे कम जे हवा के या को होंदा ते जोड़न दी बस डायरेक्ट कोने मना के जगह में जोड़न छी या को द विदेशतर के जोड़न छी और डायरेक्ट कोनु तक एरियल फाइबर राजी अब हम सारा एरियल फाइबर दे डायरेक्ट बेरिंग फाइबर आ रहे जब से डायरेक्ट तस्बा के फंक्शन पर डक हो जाना के लिए कंडीशन आगे तनुंगा डायरेक्ट बड़ी बेरिंग फाइबर होएगा दिन नाम डक फाइबर चाहे तो पाइप या बदल के इसमें के खफीफी 3 फुट पूरी दाना को पाइप या बस चीज की लकड़ी चा बन भी पाएगी और डक वायर भी बन भी और एक तो मुझे डक फाइबर में सब में चा घूम करा गई अंडर सी केबल आई हुई दिन अलावा चलते मुंसरा दो फाइबर पेज का दी यदि शिकम टाइप पेज का बटन के इस्तेमाली की और यदि अलावा यदि जिसको किस्म दिया इस्तेमाल करी जारी एसी पेज कार्ड दे एसी टू एसी पेज कार्ड दे एफसी पेज कार्ड जगह दे एसी पेज कार्ड दे और द मीडिया कन्वर्टर दे बस इजीली जगह दे रवाहला और पदी के प्लग का बैक साइड तदा ए वाला साइड दे बैक साइड बंद दी बी साइड और डायरेक्ट कार की डिवीजन ऑर्गेनाइजेशन की यूज कार्ड दे एसी पेज कार्ड जगह दे सिस्को स्विच दे देखिए दनना पोर्ट्स थी एसीपी स्पोर्ट टी दी की एसीपी मॉड्यूल लगी और आगे तो एसी पेज कार्ड लगी आगे तो पारा मन था इसको एसी पेज कार्ड का इक्विपमेंट स्कूल दबारा टेस्टिंग दबारा यूज की गया ना सर आपको रेगुलेट चाहिए तो कितने बरासी चाहिए का जमा पे टेस्ट इक्विपमेंट और एसटी पेज कार्ड आ पेज कार्ड नहीं चिकन वाला उमा इसमें जरूरत नहीं है उस स्टार और द स्ट्रेट पेज कार्ड देते हुए लिखे दो दावे इस्तेमाल होती है प्रिविशन चिकन दी
सब्सक्राइबर कनेक्टर एससी अच्छा वो तो पेज कार्ड जो हमने ओके सब्सक्राइबर कनेक्टर नंबर 2 एलसी डीसी कनेक्टर टेबल कनेक्टर और स्ट्रेट टिप नंबर 4 चाहिए स्ट्रेट टिप जो हमारे यार साथ है मीडिया कन्वर्टर तो जिन कम सादा पेज कार्ड इस बारे में द एससी पेज कार्ड दी जमून दो पेज चिकम ओडीएफ भी पर ओडीएफ के जमून बाहर में केबल वाला ने आई तो बस से पेज पेज लगी एससी पेज कार्ड भी मैं तो एससी पेज लगी लेकिन अब आपको दो एससी पेज कार्ड भी आगे का बदलो एससी पेज लगी लेकिन अलावा तो टेस्ट इक्विपमेंट का जो हम यूज को एफसी कनेक्ट कर दे और दैट ओल्ड टेक्नोलॉजी दा एसपी और जिन अलावा उस बड़े कनेक्टर दे चाहे तो हम एमपीओ या एमपीपी बल्कि फाइबर पुश ऑन केबल वाइड دا ګوره دا مسره فایبر دی دا ما کولو کو دا مسره پور کور فایبر دی دغه دل داسې کیبل وی یو دو او درې دا سلور دا 4 کور فایبر دی مسره داسې 12 کوری 16 کوری 24 32 48 مختلف کور کیبلی او دا بچ کوم دس د اسکیپ بیکینګ باندې دا مسره دغه 10 पेज कार्ड दी दला से कट शी ورته او نه پس دا کنیکټر جوړیږي دا مسره د فایبر پیج कार्ड دی دا بس یو اوډیو سایډ باندې صرف لګي یا په اوډیو سایډ یا په میډیا کنورټر سایډ باندې دا لګي اس سی ال سی اف سی مختلف قسم پیج कार्ड چې کوم دي